चिकनी भाई। सचमुच चिकनी है? फिर क्या भाई, चिकनी है ये पूछ रहे हो? चिकनी भाई। कौन है? भाई मैं हूँ भाई, टॉमी। क्या काम है? भाई जरा बाहर तो तशरीफ लाओ। पहले दरियाफ्त करो। बाहर तो आओ, बयां करता हूँ। अरे मैं काम पर हूँ। भाई बेहद जरूरी बात है। मैं 7 बजे तक काम पर हूँ, तुम बयान तो करो। आप जरा बाहर तो तशरीफ लाइए। ओहो, तुम भी ना। ये और चिकनी? हैं? ये सब कौन है? चिकनी, ये सब जंगल से तशरीफ लाए हैं। हैं? जंगल से? मगर किस लिए? वो सब बाद में बयां करूंगा, अब तुमसे एक मदद चाहिए। कैसी मदद चाहिए? ये एक जानवर गुमशुदा केस है। हैं? जानवर लापता? कौन गुमशुदा है? ओह चिकनी, तुम भी ना, एक गिलहरी गुम हो गई है। कहाँ से? कब से? बस के ऊपर था, शायद सो गया और उतरना भूल गया। कौन सी बस? वही जो अभी आई थी। हैं? वो तो आजमगढ़ की बस है ना, 6:30 बजे की। हाँ, वो तो बस डिपो में होगी। मेरी अजीज चिकनी, मदद कर दो ना प्लीज। मैं देख कर आती हूँ। गिलहरी, ओ गिलहरी। डराओ मत। मुझे मारने आए हो? अरे नहीं नहीं, मारने नहीं, मैं तो बचाने आई हूँ। नहीं। या अल्लाह, ये तो मुसीबत हो गई। रुको गिलहरी। बचाओ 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 बचाओ। ए गिलहरी रुको। अरे रुक जाओ। बचाओ, मैं बच गया। ये है क्या तुम्हारा दोस्त? बताओ, यही है क्या? हाँ यही है। भूत? मैं भूत? अरे टॉमी, जरा इस जानिब आओ। क्या मसला है भाई? सुना उसने क्या कहा? मैं भूत हूँ। जाने भी दो ना, जंगल से आए हाँ हैं। ठीक है, जाने देती हूँ। हाँ। ओहो, मुझे मेरे बेटे को मदरसे ले जाना है। मैं जा रही हूँ। शुक्रिया, फिर मिलेंगे चिकनी। हाँ ठीक है। ओह, इस तरह हमने नीलू को बचाया, गिल्लू को भी बचाया, और किसे बचाना है? मुन्ना को बचाना है। मुन्ना? बाप रे, अब ये कौन है? मुन्ना एक बंदर है। हम सबकी आँखों का तारा है। वो कल से गुमशुदा है, उसे किसी ने पकड़ लिया है। वो इस शहर में कहीं तो है, हमें उसे ढूंढ निकालना है। हम उसे लेकर ही जाएंगे। मुन्ना को हम ढूंढेंगे। कैसे तलाश करोगे? कोची एक बहुत बड़ा शहर है, 30,000 गाड़ियाँ, 10-12 हजार ऊंची इमारतें और 6 लाख इंसानी मखलूक। इन सब में मुन्ना को कैसे तलाश करोगे, जरा बताओ मुझे। बोलो। बस एक ही है। बहुत खूब, अच्छा जवाब है, मगर आसान नहीं होगा। कहाँ से इब्तिदा करेंगे, कैसे इब्तिदा करेंगे, कोई तरकीब है? पहले कुछ खाते हैं। लो, शुरू हो गया इसका। यू आर हंग्री। भूख लगी है, क्या खाओगे? दरख्त पर चढ़कर फल खा लेते हैं। हाँ, इस शहर में दरख्त और फल तो मिलने से रहा, तो फिर भीख मांगना पड़ेगा। अरे भीख मांगना? नहीं तो चोरी करनी पड़ेगी। क्या चुराएंगे? हम बाजार जाकर देखें, कोशिश करते हैं। चलो। अरे मैं कब तक इस तरह बैठा रहूंगा? लगता है रात तक इंतजार करना पड़ेगा। ओह, मुझे आना ही नहीं चाहिए था। बाप रे, भालू। क्या माजरा है? भालू। तुम मुझ पर लतीफा कस रहे हो? क्या कहा तुमने? शेर। तुम मेरा मजाक उड़ाएगा? क्या देखा तुमने, बताओ। मैंने कुछ नहीं देखा जनाब। अपने काम से काम रखो, समझे? वरना इस भालू की असली शक्ल तुम देखोगे। दिखाओ क्या? नहीं जनाब। माफ कीजिएगा, मेरी वजह से मार पड़ी आपको।
ये तो गड़बड़ हो गई। हाँ, मुझे किसी ने देख लिया तो